हाय दोस्तों, आज मैं आप लोग को ये मशीन के बारे में बताता हूँ। इसको बोलते हैं एक्सावेटर और ऐसे नॉर्मली भाषा में फोकलैंड बोलते हैं। आइए, इसका ये बकेट है और ये बूम। तो ये है इसका गेट अंदर। ये मैं बैठ गया। ये लीवर है राइट हैंड का, ये है लेफ्ट हैंड का। तो ये मेन चाबी है, तो चाबी को ऑन करेंगे। ये मीटर है, मीटर हमारा अभी ये ख़राब है। ये रीडिंग जो घंटा चलता है, इसमें स्पीड नहीं होती है, ये सिर्फ घंटे से चलती है। तो ये मैं स्टार्ट